जब उसने छींका, उसकी रीढ़ की एक डिस्क फट गई और वह ध्वस्त होकर एक तंत्रिका उसकी 2 कशेरुकाओं के बीच फंस गई। अचानक वह हिल भी नहीं पाई और 3 ऑपरेशन के बावजूद उसे अभी भी बहुत दर्द होता था। अगले 2 साल वह बिस्तर पर रही। तेज दर्द निवारक से उसे मति भ्रम होने लगा, लेकिन अंत में डॉक्टरों ने उसकी रीढ़ की हड्डी के चारों ओर प्लास्टिक का पिंजरा लगाया, जिससे फंसी हुई तंत्रिका पर से दबाव कम हुआ और 1 हफ्ते में वह फिर से चल